the name of Allah, the most merciful, the most beneficent. It is Farhan Chaudhary, and I am currently working as head of English department at NMGA. And I warmly welcome to all the first year students on the portal English with Sir Farhan Chaudhary. Now, today's discussion about first year lecture, the very first chapter of book one is Button Button. Button Button is written by a famous American writer, Richard Matheson. And the character of this chapter are Norma, Arthur, Mr. Stewart. Norma, she is the main character of this chapter. She was very curious and tempted lady. She was a greedy lady. And Mr. Arthur, who is very intellectual and understanding person, and a Mr. Stewart, who is an agent and working for international organization. There are many themes of this chapter. The first one, we can say moral justice is the famous theme of this chapter, guilt, and the last one is moral failings in the average person. Now I'm going towards the things to be covered in this chapter. What kind of things we can learn from these chapters, and what are the main objectives are discussed in this chapter. The first one, we can learn how to translate a passage into Urdu. What is basic difference between translation and transliteration? We can learn a word's meaning from English to Urdu. We can learn synonyms and answer question. We can also learn from Button Button what is the basic purpose and what is the basic use of grammar, punctuation, pair of words, and we can also learn what are entry test techniques and which has been used in this chapter. We can discuss also here. MCQs and correction of verbs will also be the part of this chapter. Okay students, ab hum apne actual topic ki taraf move karte hain. Hamara pehla chapter jiska naam Button Button hai, jaisa ki aapne dekha beta, Button Button chapter ke andar do words ki same words ki repetition hai, to hume title ke taur par b capital aur iska bhi b capital, lekin dono ke darmiyan hume comma use karna isliye pad raha hai. Ek to ye title hai, secondly ye ke dono same words hain, repeat ho rahe hain, aur dusre words ko capital isliye kiya gaya kyunki humne jab title ko likhna hota hai to ye zaruri hota hai ki hum semi case ko use kare, har words ke pehle alphabet ko humne capital karna hota hai, isliye humne is Button Button ke second button ke word ke alphabet ko capital kiya, Button Button. Now the first sentence is, the package was lying by the front door. The package was lying by the front door. पैकेज यहाँ पर कार्टन और पार्सल, अगर उर्दू में हम बात करें तो पलंदा की सेंस के अंदर इसे यूज़ किया गया है, पलंदा. द पैकेज वॉज लाइंग बाय द फ्रंट डोर. पैकेज, पार्सल, पलंदा वॉज लाइंग, पड़ा हुआ था बाय द फ्रंट डोर, मरकजी दरवाजे के करीब. जो मेन एंट्रेंस होती है उसके मेन दरवाजे की, उस अपार्टमेंट का जो मेन एंट्रेंस थी उसके करीब पड़ा हुआ था, बाय द फ्रंट डोर उसके करीब पड़ा हुआ था. बाय यहाँ पर जो प्रेपोजिशन के तौर पर यूज़ किया गया है वो यहाँ पर करीब की सेंस के अंदर यूज़ किया गया है. ये बात याद रखिएगा, ये पैसिव सेंटेंस नहीं है क्योंकि इसके अंदर थर्ड फॉर्म नहीं यूज़ की गई. और एक एंटी टेस्ट का जो क्वेश्चन काफ़ी फेमस है, लाइंग, लाइंग यहाँ पर एज ए लाए, लाइंग, ले और लेन वाला है जो कि इन ट्रांजिटिव वर्ब के तौर पर यूज़ किया गया है, ना कि ये लेड वाला और लाइट वाला, झूठ बोलने वाला नहीं. टू प्लेस अ समथिंग इन हॉरिजॉन्टल फॉर्म इज कॉल्ड लाइंग. द पैकेज वॉज लाइंग बाय द फ्रंट डोर, पलंदा मरकजी दरवाजे के करीब पड़ा हुआ था. अगर आप अपनी टेक्स्ट बुक में देखें तो ये एक इधर डैश है, जैसा कि थ्री काइंड्स हैं डैशेस की प्यारे बच्चों, एक एन डैश होती है, एक एम डैश होती है और एक हाइफन होती है. यहाँ पर ये वाली जो डैश यूज़ की गई है ये एन डैश के तौर पर यूज़ की गई है. यहाँ पर ये डैश टू की सेंस के अंदर डायरेक्शन को शो करने के लिए एन डैश को यूज़ किया गया है.
अगर आप उसके बिल्कुल करीब देखें तो वो हाइफ़न है, दोनों देखने में एक जैसी है लेकिन इनके साइजेस का फ़र्क होता है। अ क्यूब शेप कार्टन, एक मुकाब नमा गत्ते का डब्बा कार्टन, यहाँ पर अगेन अगर देखें तो वो पार्सल पैकेज कार्टन सेल, सेम एक ही वर्ड के दो, एक ही सेंटेंस के अंदर दोनों वर्ड्स के आपस में एक दूसरे के सिनोनिम पड़े हुए हैं, तो पैकेज का कार्टन, कार्टन का पैकेज पार्सल भी हो सकता है। क्यूब शेप कार्टन, यहाँ पर ये हाइफन के तौर पर यूज़ किया गया है, मैंने पहले बताया दो कंपाउंड नाउंस को जोड़ने के लिए जो दरमियान में एक जो है ना डैश यूज़ की जाती है उसे हम डैश नहीं बोलते, उसे हम हाइफन बोलते हैं। और अगर यही वाली डैश या हाइफन दो एडजेक्टिव्स के दरमियान यूज़ की गई हो तो फिर हम उसे अगेन एंड डैश के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, लिहाजा इधर एंड डैश है और इधर हाइफन के तौर पर। अ क्यूब शेप कार्टन, व्हाट इज़ क्यूब, अ क्यूब हैविंग सिक्स साइड्स, एक मुकाब नमा कार्टन गत्ते का डब्बा, एक मुकाब नमा गत्ते का डब्बा सील्ड विद टेप, जिसे टेप के साथ जोड़ा गया था, कॉमा एक एक पूरी जो है ना क्लॉज कंप्लीट हो जाती है, सील्ड विद टेप, जिसे टेप के साथ जोड़ा गया था। अब यहाँ पर मैं टेप को, एक वर्ड है टेप, उसको मैं ट्रांसलेट नहीं कर सकता, मेरे पास टेप को ट्रांसलेट करने के लिए कोई उर्दू में वर्ड नहीं है, इसलिए मैं इसको ट्रांसलेट नहीं करूँगा, इसी इंग्लिश प्रोनंसिएशन को मैं उर्दू के प्रोनंसिएशन के चेंज करने का नाम ट्रांसलेट नहीं है, ट्रांसलिटरेट है। जब मैं किसी एक एक लैंग्वेज के वर्ड को किसी और लैंग्वेज के वर्ड के मीनिंग बदल देता हूँ उसको ट्रांसलेट बोलते हैं, लेकिन अगर एक लैंग्वेज के प्रोनंसिएशन को किसी दूसरी लैंग्वेज की प्रोनंसिएशन के अंदर मैं लिख देता हूँ उसको मैं ट्रांसलिटरेट बोल देता हूँ, तो मुझे इसको बोलना होगा ट्रांसलिटरेट टेप, वैसे ही एज इट इज़ मुझे उर्दू में उसी इंग्लिश प्रोनंसिएशन को टेप लिख देना होगा। अ क्यूब से शेप्ड कार्टन सील्ड विद टेप, एक मुकाब नमा गत्ते का डब्बा जिससे टेप से जोड़ा गया था, देयर नेम एंड एड्रेस, उनके नाम और पता, उनका नाम और पता, देयर नेम एंड एड्रेस, उनका नाम और पता प्रिंटेड बाय हैंड, हाथ से लिखा गया था, प्रिंटेड बाय हैंड, हाथ से लिखा गया था। यहाँ पर एक और चीज़ देखने वाली है, यहाँ पर उसने कहा प्रिंटेड बाय हैंड, रिटन बाय हैंड नहीं लिखा। अब इसका मतलब है कि प्रिंटेड बाय हैंड और रिटन बाय हैंड के अंदर फ़र्क है। अगर आप एक कंप्यूटर के ऊपर या टाइपराइटर के ऊपर कोई भी वर्ड लिख रहे हैं और हर वर्ड के दरमियान एक सिमिलर सेम साइज़ की एक स्पेस आ रही है, तो फिर हम उसे प्रिंटेड बाय हैंड मीन्स के टाइपराइटर के ऊपर लिखते हुए हर वर्ड के दरमियान एक स्पेस दी जाती है। फॉर एग्जांपल मैंने वाइट बोर्ड पर लिखा है, किसी में स्पेस कम आ रही है, किसी में ज़्यादा आ रही है, तो ये रिटन बाय हैंड है। अगर सेम साइज़ की एक ही दोनों के दरमियान स्पेस आ रही होगी, सिंगल स्पेस आ रही होगी हर वर्ड के दरमियान, तो उसको प्रिंटेड बाय हैंड के तौर पर लिया जाता है। दे नेम एंड एड्रेस, उनका नाम और पता प्रिंटेड बाय हैंड, हाथ से तहरीर किया गया था, हाथ से दर्ज किया गया था। उसके बाद है कॉलन, कॉलन का यूज़ इसलिए किया जाता है जब दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस हमारे पास आ जाती हैं, अगर दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस एक सेंटेंस के अंदर दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस आ जाती है, तो सेकंड क्लॉज जो होती है वो फर्स्ट वाली क्लॉज को डिफाइन करने के लिए दोनों क्लॉजेस के दरमियान कॉलन का इस्तेमाल किया जाता है। अगेन एक सेंटेंस में जब दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेज आ जाती हैं, दूसरी क्लॉज पहली क्लॉज को डिफाइन करने के लिए, जो भी दूसरी क्लॉज जब पहली क्लॉज को डिफाइन करती है तो उसके दरमियान, दोनों के दरमियान कॉलन यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल देयर नेम एंड एड्रेस प्रिंटेड बाय हैंड, उनका नाम और पता हाथ से दर्ज किया गया था, पहली क्लॉज, दूसरी क्लॉज में उनका नाम और पता होना चाहिए इसीलिए कॉलन लगा लिया। मिस्टर एंड मिसिज आर्थर लेविस, मेरे वाइट बोर्ड के ऊपर इस वक्त जो भी ग्रीन कलर से मार्कर यूज़ किया गया है वो पंक्चुएशन के तौर पर यूज़ किया गया है। अब मिस्टर का जब भी आएगा एम कैपिटल करेंगे और आर के साथ हमें फुल स्टॉप लगाना होगा, एंड मिसिस एम कैपिटल अगेन फुल स्टॉप आर, आर्थर लेविस, जब भी हम कोई प्रॉपर नाउन को लिखते हैं तो उसके पहले अल्फ़ाबेट को हमें हर सूरत कैपिटलाइज करना होता है, आर्थर लेविस, अगेन मुझे कॉमा लगाना पड़ेगा, फिर 217 ई स्ट्रीट, 217 ई, अगेन मुझे ट्रांसलिटरेट करके कॉमा लगाना पड़ेगा, 37th स्ट्रीट, गली नंबर 37, यहाँ पर क्योंकि मुझे 37th मेरे पास है, 37 ट्रांसलेट कर सकता हूँ, स्ट्रीट मेरे पास है गली, गली नंबर 37, 217 ई, न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क का एन और वाई कैपिटल करना होगा और कॉमा लगाना होगा। अब रेपिटेशन है न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क, एक न्यूयॉर्क एज ए स्टेट के तौर पर यूज़ किया गया है बच्चों यहाँ पर, और एक न्यूयॉर्क एज ए सिटी नेम के तौर पर यूज़ किया गया है, और साथ में सिटी कोड भी उसने दे दिया 10016, और जो भी चीज़ कॉलन के बाद लिखी जाती है वो पीछे वाली जो है ना लाइन को, क्योंकि वो पहली क्लोज को डिफाइन करने के लिए होती है, इसीलिए हमने इसको इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिख लिया। द सेकेंड सेंटेंस स्टार्ट्स फ्रॉम हेयर, नॉर्मा पिक्ड इट अप, अनलॉक द डोर
and went into the apartment. Norma, N capital, Norma picked it up. Norma ne ise uthaya. Picked it up, ise uthaya. Unlocked the door. Darwaze ka tala khola. Repetition. Again sentence. Us ek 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 flow ke andar, hierarchy ke andar aate ja rahi hai. Comma laga ke ek phrase ko alag. Unlocked the door. Alag comma. And went into the apartment. नॉर्मा यहाँ पर जब हमारे पास एक सेंटेंस में एक्शन डूअर एक ही होता है और वो मल्टीपल एक्शंस परफॉर्म कर रहे होते हैं, फिर हमने दोबारा से उसी सब्जेक्ट को हमने रिपीट नहीं करना होता, इसलिए हमने कॉमा लगा दिया. नॉर्मा पिक्ड इट अप, नॉर्मा ने इसे उठाया. अनलॉक द डोर, दरवाजे का ताला खोला. एंड वेंट इन टू द अपार्टमेंट, और रहायशगाह के अंदर दाखिल हो गई या रहायशगाह के अंदर चली गई. अब नॉर्मा पिक्ड इट अप, मैंने कॉमा लगाया. अनलॉक द डोर, मैंने यहाँ पर एंड का इस्तेमाल नहीं किया. मैंने हमने लास्ट सेंटेंस से पहले जब एंड का इस्तेमाल करना होता है तो तब हमारे पास दो ऑप्शन होती है, हम कॉमा लगा भी सकते हैं, नहीं भी कॉमा लगा सकते. तो एंड से पहले कॉमा लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते. अमेरिकन अक्सर जो है ना ये कॉमा लगाते हैं, इसीलिए हमने इसको ऑक्सफोर्ड कॉमा के तौर पर हम यूज़ करते हैं. जब मल्टीपल चीज़ें एक ही एक्शन डूअर के तौर पर, सब्जेक्ट के तौर पर जो है ना परफॉर्म कर रही होती हैं, तो हमने कॉमा यूज़ करना होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, ऑक्सफोर्ड कॉमा. Norma picked it up. Norma ने इसे उठाया. Unlocked the door, और दरवाजे का ताला खोला. And went into the apartment, और रहायशगाह के अंदर दाखिल हो गई. It was just getting dark. अंधेरा तकरीबन छा ही रहा था. It was just getting dark. अभी तकरीबन छा ही रहा था. Just ने मुझे कहा almost, तकरीबन छा ही रहा था. After she put the lamb chops. अभी उसने बकरे की चांपों को in the broiler, भूनने वाली अंगीठी पर रखने के बाद, आफ्टर शी पुट द लैम्ब चॉप्स, बकरे की चांपों को इन द ब्रॉयलर, भूनने वाली अंगीठी पर रखने के बाद, शी सैट डाउन, वो बैठ गई, टू ओपन द पैकेज, पलंदे को खोलने के लिए. अगेन मेरे पास वही पार्सल कार्टन, पार्सल कार्टन और पैकेज मेरे पास सेम वर्ड चलते जा रहे हैं. शी सैट डाउन टू ओपन द पैकेज, और वो पलंदे को खोलने के लिए बैठ गई. इनसाइड द कार्टन, गत्ते के डब्बे के अंदर, इनसाइड द कार्टन, गत्ते के डब्बे के अंदर, वाज अ पुश बटन यूनिट, एक बटन दबाने वाला आला था, एक बटन दबाने वाला आला था. अगेन यहां पर जो है ना हाइफन को यूज किया गया कंपाउंड नाउन को जोड़ने के लिए. यूनिट फैसन टू अ स्मॉल वुडन बॉक्स, जो कि छोटे लकड़ी के डब्बे के साथ जुड़ा हुआ था. इनसाइड द कार्टन, गत्ते के डब्बे के अंदर, वॉज अ पुश बटन यूनिट, एक बटन दबाने वाला आला था. टू अ स्मॉल वुडन बॉक्स, जो कि एक छोटे लकड़ी के डब्बे के साथ जुड़ा हुआ था. ये सारी जो डिस्क्रिप्शन है आपको ये हमारी स्क्रीन के ऊपर इस वक्त, ये वो जो बॉक्स है, जो कार्टन है, जो पार्सल है, और उसको जिस तरह से एक ग्लास डोम ऊपर लगा हुआ है और लॉक लगा हुआ है, ये सारी आपको हमारी स्क्रीन पर इस वक्त ये जो है ना डब्बा, ये बॉक्स, ये पार्सल नज़र भी आ रहा है. ये इसको आप यहाँ से भी जज कर सकते हैं कि किस तरह, कितनी आसानी से आप इस चैप्टर को समझ सकते हैं. अ ग्लास डोम, एक शीशे का गुंबदनुमा ढक्कन, डोम गुंबदनुमा ढक्कन, कवर्ड द बटन, ने बटन को डांप रखा था. एक ऐसे करके ग्लास डोम में गुंबदनुमा शीशे का ढक्कन है, जैसा कि आपको ये डिब्बे के अंदर, तस्वीर के अंदर नज़र भी आ रहा है. उसने इस ढक्कन को जो है, इस डब्बे को डांप रखा है. अ ग्लास डोम, एक शीशे का गुंबदनुमा ढक्कन ने बटन को डांप रखा था. नॉर्मा ट्राई टू लिफ्ट इट ऑफ, नॉर्मा ने इसे उखाड़ने की कोशिश की. नॉर्मा ने इसे ऊपर उठाने की कोशिश की. वो जो ग्लास है, एक गुंबदनुमा शीशे का ढक्कन है, उसको ऊपर उठाने की कोशिश की. नॉर्मा ट्राई टू लिफ्ट इट ऑफ, नॉर्मा ने इस शीशे के गुंबदनुमा ढक्कन को ऊपर उठाने की कोशिश की. बट इट वॉज लॉक्ड इन प्लेस, लेकिन इस जगह ये मुकफ्फिल था, लेकिन ये इस जगह मुकफ्फिल था, लॉक्ड, लेकिन ये उस जगह मुकफ्फिल था. अब एक चीज जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नॉर्मा ट्राई टू लिफ्ट इट ऑफ बट इट वॉज लॉक्ड इन प्लेस. यहां पर यह कॉमा किस लिए यूज किया गया, क्यों? जब भी एक सेंटेंस के अंदर दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस का इस्तेमाल किया गया होगा, जब भी किसी सेंटेंस में दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस का इस्तेमाल किया गया होगा और दूसरी क्लॉज फैन बॉयज में से किसी भी कंजंक्शन के साथ इस्तेमाल होगी, तो फैन बॉयज से पहले आने वाली जो भी वर्ड होगा उससे पहले हमने कॉमा लगा के अलग करना होगा. फॉर एग्जाम्पल, फैन बॉयज फॉर एंड नॉर बट और येट सो, इन
कंजंक्शंस में से अगर एक भी कंजंक्शन सेकंड इंडिपेंडेंट क्लॉज में यूज की गई होगी तो उस सेकंड इंडिपेंडेंट क्लॉज से पहले हमें उस क्लॉज को कॉमा लगाकर अलग करना पड़ेगा। अगर सेंटेंस में दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस यूज की गई हों और दूसरी इंडिपेंडेंट क्लॉज फैन बॉयज में से किसी भी एक कंजंक्शन के साथ यूज़ की जा रही होगी तो उसको हम पहली क्लॉज से अलग करने के लिए इस कॉमा का इस्तेमाल करेंगे। नॉर्मा ट्राई टू लिफ्ट इट ऑफ, नॉर्मा ने इसे उखाड़ने की ऊपर उठाने की कोशिश की, बट इट वॉज लॉक्ड इन प्लेस, लेकिन ये इस जगह मुकफ्फल थी। शी टर्न द यूनिट ओवर, उसने आले को पलटा, शी टर्न द यूनिट ओवर, उसने आले को पलटा एंड सा अ फोल्डेड पीस ऑफ पेपर, और तयशुदा कागज़ का टुकड़ा देखा, एंड सो अ फोल्डेड पीस ऑफ पेपर, और तयशुदा कागज़ का टुकड़ा देखा। स्कॉच टेप टू द बॉटम ऑफ द बॉक्स, जिसे डब्बे के पैंदे के साथ जोड़ा गया था, जिसे डब्बे के पैंदे के साथ जोड़ा गया था, जिसे डब्बे की तय के साथ जो है ना स्कॉच टेप से जोड़ा गया था। अगेन ट्रांसलिटरेट करेंगे, स्कॉच टेप के लिए हमारे पास कोई वर्ड नहीं है। नॉर्मा सा अ फोल्डेड पीस ऑफ पेपर, नॉर्मा ने उस कागज़ के तयशुदा कागज़ का टुकड़ा देखा। स्कॉच टेप टू द बॉटम, जिसे डब्बे की तय के साथ स्कॉच टेप से जोड़ा गया था। शी पुल्ड इट ऑफ, नॉर्मा ने उसे ऊपर उठाने की कोशिश की, नॉर्मा ने उसे उखाड़ने की कोशिश की, ऊपर उठाने की। पुल ऑफ बोलते हैं फ्रेजल वर्ब, इसका मतलब है टू रिमूव समथिंग। नॉर्मा ने इसे फोर्सिबली, टू रिमूव समथिंग फोर्सिबली, ताकत के जोर पर किसी चीज़ को उखाड़ना। नॉर्मा ने इसे ऊपर उठाने की कोशिश की, अगेन क्यों उठाने की कोशिश की, दो इंडिपेंडेंट क्लोजेस, जब दूसरी क्लोज पहली क्लोज को डिफाइन करी होती है दोनों को हमने कॉलन लगाकर अलग-अलग करना होता है। शी पुल्ड इट ऑफ, नॉर्मा ने इसे ऊपर उठाने की कोशिश की गई। अब क्यों कोशिश की गई, क्या लिखा हुआ था उस पेज के ऊपर, कॉलन के बाद हमें उस क्लोज को डिफाइन करना पड़ेगा कि पहली वाली क्लोज के अंदर क्या था। शी पुल्ड इट ऑफ, उसने ऊपर उठाने की कोशिश की। मिस्टर स्टीवर्ट विल कॉल ऑन यू, कॉल ऑन यहाँ पर विजिट की सेंस में यूज किया गया है, ना कि फोन करने की सेंस में। और फ्रेजल वर्ब है कॉल ऑन, का मतलब होता है टू विजिट समवन। मिस्टर स्टीवर्ट विल कॉल ऑन यू एट 8 PM, मिस्टर स्टीवर्ट आपसे आज रात 8 बजे मिलने आएंगे। यही वाला कॉलन जो इस सेंटेंस से पहले यूज़ किया गया है, यहाँ पर 8 से पहले भी वही कॉलन यूज़ किया गया है, लेकिन इस कॉलन को हम ग्रामेटिकली बोलते हैं और इसको हम ग्रामेटिकली नहीं बोलते। जो 8 और टाइम वगैरह को, जैसे रेशो को निकालने के लिए भी कॉलन का यूज़ किया जाता है, टाइम को डिस्कस करने के लिए कॉलन का यूज़ किया जाता है, तो कुछ ग्रामेटिकली ही कॉलन यूज़ किए जाते हैं, कुछ अनग्रामेटिकली यूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पर ये वाला कॉलन एज ए ग्रामेटिकली कॉलन यूज़ किया गया और ये वाला अनग्रामेटिकली यूज़ किया गया है। इसी तरीके से जैसे एक सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए हम फुल स्टॉप लगाते हैं, इसी तरीके से हम PM के दरमियान में भी हमने फुल स्टॉप लगाना है, और AM और PM को हमेशा कैपिटलाइज किया जाता है। होपफुली आप लोगों को ये सारा लेक्चर, जिसके अंदर हमने सिनोनिम्स को भी डिस्कस किया, वर्ड्स मीनिंग को भी, ट्रांसलेट को भी, ट्रांसलिटरेट को भी डिस्कस किया, जिसके अंदर हमने ग्रामर को भी डिस्कस किया, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हमने पंक्चुएशन को डिस्कस किया, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिविटी को भी डिस्कस किया, ये सारी चीज़ें डिस्कस की। सेकेंडली ये पैराग्राफ एक दफ़ा बोर्ड, लाहौर बोर्ड के अंदर ये ट्रांसलेशन के लिए 15 नंबर का पैकेज भी आ चुका है, एक क्वेश्चन भी आ चुका है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। अभी ये जो वेरी फर्स्ट लाइन है, द पैकेज वाज लाइंग बाय द फ्रंट डोर, 2018 का जो मॉर्निंग का पेपर है फर्स्ट ईयर का, उसमें वेयर वाज द पैकेज लाइंग, एक क्वेश्चन था, वो भी आ चुका है, और फिर इसी पैराग्राफ में से एक क्वेश्चन पंक्चुएशन का भी आ चुका है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पूरा पैराग्राफ है, चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है, ट्रांसलेशन के हवाले से भी, क्वेश्चन आंसर्स और MCQs के हवाले से भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अच्छे तरीके से आप लोगों ने इसे तैयार करना है। इंग्लिश विद सर फरहान चौधरी, थैंक यू सो मच, होपफुली आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। फी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।